चलो जी। वाह, ये हमारी गाड़ियाँ हैं तैयार। अब हम इनको रावलपिंडी लेके जाएंगे। वाह, देखिए जी, आगे आगे जाए। बढ़िया, बहुत बढ़िया। वाह, देखो हमारी गाड़ी बहुत प्यारी है। इनमें से बाकी 2 बची हैं। लो, अब हमारी यहाँ तमाम गाड़ियाँ तैयार हैं। अब हम इनको रावलपिंडी से ले आए हैं। देखें, ये वापस एडवांस आ रही हैं। देखें, वाह, देखें, इनका टायर बार बार पंचर हो जाता है। बार बार, इसका मतलब गाड़ियाँ लोड होके जा रही हैं। ये अब हम गाड़ियों के अड्डे पर आ गए हैं। ओह, ये तो बहुत गाड़ियाँ हैं। चलो क्या चल चल। लोड भी था कर सो। शामी बैठ रहा सोनू। बालू जक बालू जक खला कर जक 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 मच काची माटी जक खला कर मक खला करो। ऐसी है कुछ हमारी आगे क्या